अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियो ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ माशाअल्लाह 3 बकरों की लाड लेने का वीडियो जरा एंड तक विखाया कि तुहानू अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन दी सेहत पहले नंबर तुहानू टोर के विखा रहे हैं कि तुहानू पता लगे कि सेहतमंद और माशाअल्लाह एक्टिव बकरे पे इसे ब्लैक बीतल लिया नागरज लिया तो मक्खी चीने माशाअल्लाह तीनों ही क्वालिटी के माशाअल्लाह बकरे लेंदे ने ते पहले नंबर पर माशाअल्लाह बकरा आ गया ने पिया भाई खस्सी भी है तो नाल दोंदा भी है ये नागरा बीतल माशाअल्लाह बकरा ने पिया बिल्कुल वाइट अख दे विच लंबे कान तो बहुत आला क्वालिटी का माशाअल्लाह इन्हें पिया पूछल बिल्कुल सीधी वेख रहे हैं देखो बिल्कुल जिन्ना वाइट अख दे विच चंगी झालर बिल्कुल तोते फेस है तो बहुत ज़बरदस्त माशाअल्लाह क्वालिटी वाला बकरा इन्हें तो माशाअल्लाह वेख रहे हैं चमकदार पशम चंगी वेल तो बहुत ज़बरदस्त और जितने तरीफा करे फायदा कोई नहीं होता चीज़ जी है ना अपने आप ही बोल जाती तैयार ताज़ा दुंदा होया ये दुंदा ताज़ा होया दुंदा तो खस्सी ने पिया कानी वेख रहे हैं लंबे काने पे तो नाले चौड़े करने चे तो माशाअल्लाह चमकदार पशम तो मोटे पैर मोटे का फायदा होता कि चंगा वजन बकरा अपना वजन चावल वाला बनता है पिया भी जो मोटा होता ना तो बाद बकरा के पैर विंगे हो जाते हैं तो माशाअल्लाह तुहानू चारा भी खवा के विखाने कि तुहानू पता लगे लो जनाब तुहानू चारा भी खवा के विखा रहे हैं कि तुहानू पता लगे कि माशाअल्लाह सेहतमंद और माशाअल्लाह एक्टिव जानवर इन पे तो पहले नंबर पर माशाअल्लाह बकरा आ गया फिर इस तो बाद भी तुहानू ब्लैक बीतल भी विखावांगे ना दूसरा मक्खी चीने भी विखावांगे लेकिन वीडियो नू भाई एंड तक वेख करो कि तुहानू अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन भी होवे तो जनाब जेड़ा भाई इंशाअल्लाह कॉल करसी उन्होंने बिल्कुल जायज़ मुनासिब रेट ते मिलसी कोई नजायज़ रेट नहीं लेने तो इस तो बाद तो हुण चेक करवाने कि भाई जिन्ना खस्सी कन्फर्म है पिया लो जनाब चेक कर सकते बिल्कुल कन्फर्म खस्सी ने पिया ठीक है ना कि तुहानू पता ही लगे ना भी खस्सी है या नहीं तो देख रहे हैं माशाअल्लाह डबल हड्डी मोटा बकरा माशाअल्लाह त्रकड़ा जिन्ना जो त्रकड़ा आखते हैं माशाअल्लाह तो लो जनाब इस तो बाद मक्खी चीना आ गया माशाअल्लाह बेहतरीन नकौड़े फेस माशाअल्लाह चंगी झालर ठीक है ना जनाब ये भी 2 दंद हो चुका है जो 2 दंद हो तुहानू वीडियो ने एंड तक वेखो तुहानू अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन दी साल वेखो वाइट अख दे विच चंगी झालर ठीक है बिल्कुल तोता फेस है बिल्कुल तोता फेस और बैठवें सिंह कन्ना की चौड़ाई वेख रहे लंबाई वेख रहे चंगे लंबे कान चमकदार पशम तो चंगी वेल तो मोटे पैरों च वेख रहे ना मोटे पैरों का फायदा ही होता तो दूसरा मतलब वेखो ना आंडी बकरा है पिया ये बकरियां वास्ते माशाअल्लाह क्वालिटी तो वेखो बिल्कुल ताज़ा जिन्ना दोंदा होंदा पिया तो बहुत ज़बरदस्त आला चीज़ ने पई बकरियां वास्ते भी लभना चाहो तो माशाअल्लाह बहुत A+ क्वालिटी का वेख लो चारा वगैरह खा रही है सेहतमंद और माशाअल्लाह एक्टिव है तुहानू टुरा के भी खाया है कि माशाअल्लाह सेहतमंद बकरा ही ने पिया और एक्टिव कोई नुक्स है ना सी माशाअल्लाह 2021 की कुर्बानी वास्ते भी माशाअल्लाह A+ ही ने पिया तो उस तो बाद जना बकरियां वास्ते लो जनाब आखिरी नंबर पर आ गया ब्लैक बीतल वाइट अख दे तीन ही बकरे तुहानू विखाने तो लो जनाब ब्लैक बीतल आ गए ने चंगे नकौड़े झालर और डबल हड्डी दे विच ते वेखो ना बिल्कुल वाइट अख दे विच ते आंडी है पिया कोई खस्सी खुसी नहीं भाई बकरियां वास्ते भी रख सकते हो चंगे हाइट कादे च कि बंदे नू नाल खड़ा करने का मकसद ये होंदा है कि तुहानू पता लगे कि कितने क हाइट कादे च ते लो जनाब ये तुहानू विखाई है वेखो छीर पाई खलोता है पिया पक्का खीरा इसनू आखदे ने कोई दोंदा नहीं होया तो चंगी लंबी वेल है दोम बिल्कुल सीधी तो बहुत एक्टिव माशाअल्लाह चारा भी तुहानू खवा के भी खा रहे हैं कि तुहानू पता लगे कि भाई सेहतमंद है और एक्टिव है माशाअल्लाह तो जेड़ा भाई इंशाअल्लाह पहले कॉल कर सी इंशाअल्लाह उहदे कॉल की कदर करसा कोई नजायज़ रेट नहीं लेने जिमें भाई राजी होसन इंशाअल्लाह वो रेट ला के भाई कोई नजायज़ नहीं जिंदा का वजन 40 kg इन्हां दा वजन है माशाअल्लाह।